को हिंदी में कौवा कहते हैं। कौवा बहुत चालाक होता है और काम काम बोलता है। क्रो यानी कि कौवा। नेक्स्ट है, यह है स्पैरो। स्पैरो को हिंदी में गौरैया कहते हैं। गौरैया छोटी और बहुत प्यारी होती है। स्पैरो यानी कि गौरैया। नेक्स्ट है, यह है पिजन। पिजन को हिंदी में कबूतर कहते हैं। कबूतर बहुत दूर तक उड़ सकता है। पिजन यानी कि कबूतर। यह है पैरट। पैरट को हिंदी में तोता कहते हैं। तोता हरा होता है और इंसान की तरह बोल भी सकता है। पैरट यानी कि तोता। नेक्स्ट है, यह है पीकॉक। पीकॉक को हिंदी में मोर कहते हैं। मोर के पंख बहुत सुंदर होते हैं और बारिश में नाचता है। पीकॉक यानी कि मोर। नेक्स्ट है, यह है किंगफिशर। किंगफिशर को हिंदी में रामचिरैया कहते हैं। रामचिरैया पानी से मछली पकड़ती है। किंगफिशर यानी कि रामचिरैया। नेक्स्ट है, यह है वुडपेकर। वुडपेकर को हिंदी में कटफोड़वा कहते हैं। कटफोड़वा पेड़ पर ठक ठक करता है। वुडपेकर यानी कि कटफोड़वा। नेक्स्ट है, यह है हॉक। हॉक को हिंदी में चील कहते हैं। चील बहुत तेज उड़ती है। हॉक यानी कि चील। नेक्स्ट है, यह है पेंगुइन। पेंगुइन को हिंदी में पेंगुइन कहते हैं। पेंगुइन उड़ नहीं सकता लेकिन बहुत अच्छा तैरता है। पेंगुइन यानी कि पेंगुइन। नेक्स्ट है, यह है वल्चर। वल्चर को हिंदी में गिद्ध कहते हैं। गिद्ध प्रकृति को साफ रखने में मदद करता है। वल्चर यानी कि गिद्ध। नेक्स्ट है, यह है ओwl। ओwl को हिंदी में उल्लू कहते हैं। उल्लू रात में जागता है और अंधेरे में देख सकता है। ओwl यानी कि उल्लू।